तो ये है भाई अपनी स्विफ्ट डिज़ायर, लगभग 2014 का मॉडल रहेगा। और इसका दोस्तों अपन काम करने वाले हैं, सस्पेंशन रिलेटेड काम है इसमें। मतलब इसके जो स्टीयरिंग एंड है, डिनर रॉड है स्टीयरिंग के, ये सब कुछ अपन डलवाने वाले हैं। और इसी के साथ दोस्तों लोअर आर्म भी अपन ने सब कुछ मंगवा लिया है। आप यहाँ पे देख सकते हो, ये है इसका कैलिबर पिन, और ये दोनों भी साइड के अपन ने लोअर आर्म ये मंगवा लिया है भाई। और जेन्युइन पार्ट अपन इसमें मारुति सुजुकी का है, वही अपन इसमें डलवाने वाले हैं। तो चले अभी ये सब कुछ काम करते हैं भाई, फिर आपको दिखाते हैं। और अगर भाई आपको उसका फुल वीडियो देखना होगा तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पे भी चेकआउट कर सकते हो। वहाँ पे दोस्तों आपको उसकी फुल वीडियो देखने के लिए मिल जाएगी।